राधी राधी रश्मि रथी ये महाकाव्य हमारे राष्ट्रीय कवि श्री रामधारी सिंह दिनकर जी की रचना है। इसके तृतीय सर के दूसरे भाग में श्री रामधारी सिंह दिनकर जी बताते हैं कि जब भगवान श्री कृष्ण दुर्योधन को समझाते हैं पर दुर्योधन नहीं समझता है और भगवान को ही जंजीर से बांधने का प्रयास करता है, तब अब भगवान अपना विराट रूप दिखाते हैं और सभा को छोड़ के जाने लगते हैं। तभी उनको कर्ण मिलता है और जो कर्ण और कृष्ण संवाद है वही रश्मि रथी के तृतीय सर के दूसरे भाग में इसी का वर्णन, इसी का चित्रण है और बहुत मार्मिक चित्रण है। तो आज मैं उसी का काव्य पाठन करने जा रही हूं। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रणगर्जन घोर चले, सामने कर्ण सकुचाया सा, आम मिला चकित भरुमाया सा, हरि बड़े प्रेम से कर धर कर, ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, शबदम की टेढ़ी घात चली। शीतल हरि ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धनु धरना है, छत्री समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विषयंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वो भी कौरव को भारी है, मत गई मूढ़ की मारी है। दुर्योधन को बोधूं कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निशर विशर बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छुपा किस ओट धरूं। सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांति नहीं जल सकती है, सामाग अभी बुझ सकती है। बात तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल की है आस उसे, तुझ पे अटूट विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा, वो क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनी घटना कराल, तू प्रथा कुक्षी का प्रथम लाल। बन सूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। शलचाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने वो तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर पाप प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज शत्रु मानता है पर को कहता है शत्रु सहदल को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे, है जहाँ 5 भ्राता तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोल मनाएंगे। कुंती का तू ही तने जेश, बल बुद्धिशील में परम शेष। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिल के पांव पखारेंगे। पद त्राण भीम पहनाएगा, धर्माचित चंवर डुलाएगा। पहले पे पार्थ प्रबल होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आहा क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूली ना समाएगी। रण अनायास रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई नहीं कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरुराज समर्पित करता हूँ, साम्राज्य समर्पित करता हूँ। यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तज न रोक सके, भूखा हृदय भी शोक सके। सुन सुन के कर्ण अधीर हो, क्षण एक तनिक गंभीर हो। फिर कहा बड़ी यह माया है, जो कुछ आपने बताया है। दिलमणि से सुनकर यही कथा, मैं भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन्मन ये सोचा करता हूँ। कैसी होगी वह माँ कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल। धाराओं में धराती है अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मांस दस्तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको। जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का हृदय पिलाती है। आती उसे फिर फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पे न अधिक कुछ भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने किया मेरा जन्म। वही नई नारी को पाली थी, सर्पिनी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका ही था, सुत से समाज बढ़ के प्रिय था। गोदी में आग लगा करके, मेरा कुलवंश छुपा करके। दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पैर भी पिया ना मैंने, उल्टा अभिशाप लिया मैंने।
वो तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भौ मुझ पर तनी रही। कन्या वह रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पे बीता। मैं जाति गोत्र से दीनहीन, राजाओं के सम्मुख मलिन, जब रोज अनादर पाता था, कै शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती कटी नहीं, कुंती तब भी तो फटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पे हुई वृथा। छुपके भी तो सुथले न सकी, छाया अंचल की दे न सकी। पांच तने फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब बुलाती है, किस कारण मुझे बुझाती है? क्या 5 पुत्र हो जाने पे, सुत के धन धाम गवाने पे, या महानाश के छाने पे, अथवा मन के घबराने पे नारियां सदर हो जाती हैं, बिछड़ों को गले लगाती हैं। कुंती जिस मह से भरी रही, तज मुझे हट खरी रही। वो पाप अभी भी है मुझ में, वो शाप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वो डर जाएगा, कुंती को खाट न खाएगा? सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मेरा कब से पुण्य चरित्र हुआ। केशव कुंती का क्या चाहता है रे, मेरा सुख या पांडवों की जय। ये अभिनंदन नूतन क्या है, केशव ये परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, ये समाज निष्ठुर ने थे, जब किंचित न स्नेह दर्शाता था, विषव्यंग सदा बरसाता था। उस समय स्वयं लगा करके, अंचल के तले छुपा करके, चुंबन से मुझे कौन भरकर बेताड़ना ताप लेती थी। राधा को छोड़ भजूं किसको, जननी है वो तजूं किसको। हे कृष्ण जरा ये भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनी। धूलों में मैं था पड़ा हुआ, किसका स्नेह था पा बड़ा हुआ। किसने मुझे सम्मान दिया, पद से महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को कुद्र देख, भीतर से टूट गया था मैं। आ गया अचानक दुर्योधन, निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन, वो देने आया दुर्योधन। वो भिन्न नहीं माता से है, बढ़कर सौदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नव जन्म दिया उसने। है ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते ये सत्य सूर सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, ये जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव दुर्योधन साथ नहीं छोड़ूंगा। सच है मेरी है आंसू से, मुझ पे अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर थाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी होऊंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य शिवस उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घंघरोर परे छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, काया कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तने, जिसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वो यही विचारेगा। जब मेरा तुरंत ये राज गया, ये कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं हीन सहूंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति गई। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा चुन लिया। कोई भी कहीं न चूकेगा, सारा जग मुझ पे थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे यार, कुंती को मुख से कृपाचार, वो सुन वही लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। ये बीच नदी की धारा है, सोचता न कोई किनारा है। ये लील भरी है धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, सुयश केशव ये सुयश क्या है। सिर पे कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। कुल जाति नहीं साधन मेरा, कुल साथ ही तो बस धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने ही मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से बिछड़ूंगा क्या।
रण में कुरुपत का विजय वरण या पार्थ हाथ कर्ण का वरण, हे कृष्ण यही मति मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता है। धरती की तो क्या है बिसात, आ जाए अगर वैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दूं, कुरुपत के चरणों में धर दूं। लाख बनेंगे धर्मराज या पाएगा कुरुरज ताज, लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको ना कुछ भी पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ, क्या आपने भी नहीं जाना, मुझको ना आज तक पहचाना। जीवन का मूल समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगृत समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी सकी न मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं, बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरलता निर्मल। करतल से झलती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढूंढते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को, चकसे न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों के कनकाब शिखर, होते कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पे कभी ना सोता है। वो रहता कहीं पहाड़ों में, शैलों की फटी दरारों में। मैं गरुड़ कृष्ण है पक्षीराज, सिर पे न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पे है विपदा घोर, सकता नहीं किसी विधि छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अहिपाश काटना है मुझको। अब देर नहीं कीजिए केशव, अब शेर नहीं कीजिए केशव। धन की दो टन जाने दें, संग्राम तो न ठन जाने दें। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। हाँ, एक विनय है मधुसूदन, मेरी ये जन्म कथा गोपन, मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे छुपा रखिए। वो इसे जान यदि जाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं देंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे, मैं भी उसे रख ना पाऊंगा। दुर्योधन को दे जाऊंगा, पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से वो छूट ना पाएंगे। अच्छा अब चला, प्रणाम आर्य, हो शीघ्र पूर्ण समर के सभी कार्य। रण में ही अब दर्शन होंगे, सरसे चरण स्पर्शन होंगे। जय हो दिनेश नवमे विंगे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरा। रथ से राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर शतबार धन्य, तुझसा न कोई मित्र अनन्य। तू कुरुपत का ही नहीं प्राण, नरता का भी भूषण महान, नरता का भी भूषण महान। राधे राधे।